صلاته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين تمام حضرات ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس طرف بیٹھے ہوئے پیچھے حضرات ادھر آ جائیں ذرا سامنے میں بھی آپ کا چہرہ دیکھ لوں گا اور ذرا مخاطب ہونے میں آسانی ہوگی پیچھے بیٹھے ہیں سامنے آ جائیں آپ بزرگو دوستو بھائیو عزیزو نماز جمعہ سے قبل برادر عزیز مولانا سید عطاء اللہ صالح بخاری حافظہ اللہ انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مجاہدانہ کارناموں پر گفتگو فرمائی اور مجھے اس نشست کو اختتام تک پہنچانا ہے اور بہت ہی تھوڑا وقت لوں گا کہ کافی آپ حضرات اپنا وقت نکال کے اظہار کر کے تشریف لائے ہیں اللہ آپ کو جزائے خیر دے اپنے بزرگوں کو اپنے اسلاف کو اپنے رہنماؤں کو یاد رکھنا دراصل اپنے مقصد اپنے نصب العین اور اپنے مشن اس کی یاد دہانی اور اس کی تجدید ہوتی ہے کہ ہم اپنا سبق یاد کرتے رہیں کہیں بھول نہ جائیں اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اپنے دین کی خدمت کے لیے اپنے عاجز بندوں ہی کو کھڑا کیا اور ان سے ایسا ایسا عظیم الشان کام لیا کہ وہ لوگ تاریخ کے اندر امر ہو گئے اصل تو یہ دین کی برکت ہے اور اللہ کی رحمت ہے اس کی مہربانی ہے ہر دور میں علماء کرام موجود رہے اللہ کے ولی موجود رہے اور قیامت تک جتنے بھی زمانے آئندہ آئیں گے اللہ کے صالح بندے اللہ کی مخلوق کی رہنمائی کرتے رہیں گے انہی نیک اور صالح بندوں میں ایک شخصیت امیر شریعت حضرت مولانا سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے جس ہمت کے ساتھ جس بہادری اور شجاعت کے ساتھ اپنے دین کی خدمت لی وہ اپنی مثال آپ ہے 1892 میں آپ پیدا ہوئے اور تعلیم کا سلسلہ بھی چلتا رہا اور دوران تعلیم ہی آپ 1919 میں اجتماعی زندگی کے اندر اپنا کردار ادا کرنے لگے چنانچہ سب سے پہلا واقعہ جو آپ کی زندگی میں اجتماعی حوالے سے سامنے آتا ہے وہ 13 اپریل 1919 کا ایک حادثہ ہے کہ امرتسر کے اندر تمام اقوام نے مل کر انگریز سے آزادی کے حصول کے لیے ایک جلسہ کیا جلیانوالا باغ میں
और पुरमन जलसा था, उसमें हिंदू सिख मुसलमान और दीगर अकवाम मौजूद थी। उन सब ने अपना मुतालबा रखा कि अंग्रेज़ हिंदुस्तान को छोड़ दे, यहाँ पर उसका कब्ज़ा नाजायज़ है और यहाँ की अकवाम जो हैं उनके सियासी शहरी और उनसे उनके इंसानी हुकूक़ जो हैं उनको गसब किया गया है, तो हमारे मुल्क को छोड़ दें, आज़ाद कर दें और अपने मुल्क वापस चले जाएं। इस जलसा पर उस वक्त अंग्रेज़ फ़ौज का एक जनरल था, जनरल डायर, उसने गोली चलाने का हुक्म दिया, गोली चली और तकरीबन 500 अफराद जो हैं वो मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान हिंदू सिख उसके अंदर जाँ बहक हुए और सैकड़ों उसके अंदर ज़ख्मी हुए। तो ये एक बड़ा हादसा था। इस हादसे के बाद मुसलमानों की जो लाशें थीं उनको शहर की एक मशहूर मस्जिद खैरुद्दीन के अंदर लाया गया और वहाँ हज़रत अमीर शरीयत सैयद आउले शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ते भी थे और उस मस्जिद में इमामत और खिताबत का फरीज़ा भी अंजाम देते थे और जुमा भी पढ़ाते थे, जुमे का बयान भी करते थे और शहर में लोगों में आपकी बहुत ही अच्छी शोहरत थी, लोग बड़ी आपसे मोहब्बत करते थे। तो शाह साहब वहाँ मौजूद थे, तो आपने मुसलमानों की लाशों को संभाला, उनको कफन दिया और फिर उनके जनाजे तैयार करके कब्रिस्तान ले गए, उनके जनाजा पढ़ाया और इस मौके पर उन्होंने मस्जिद खैरुद्दीन में एक तकरीर की और इस वाक़े की शदीद मजम्मत की कि ये जुल्म है और सरासर ज़्यादती है, हम इसको कभी भी नहीं भूल सकते, ये हमारी आज़ादी की तहरीक के अंदर ये खून जो है ये मज़ीद ताकत और हिद्दत पैदा करेगा और इंशाअल्लाह हम मुल्क को आज़ाद करा के रहेंगे। तो ये एक पहला वाक़या था। उसके बाद इसी साल दिसंबर 1919 में अमृतसर गोलबाग के अंदर तहरीक खिलाफत के सिलसिले में एक बड़ी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई और उसकी क़्यादत जो है वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली कर रहे थे और हिंदुस्तान के तमाम उलमा इस तहरीक की हिमायत कर रहे थे कि तुर्की में मुसलमानों की जो एक इज्तमाई हुकूमत थी, जो खिलाफत का निज़ाम कायम था, अंग्रेज़ ने उस निज़ाम को तबाह व बर्बाद करके उस पर कब्ज़ा किया और मुसलमानों की इज्तमाईत को पारा पाया किया, जिस तरह हिंदुस्तान पर कब्ज़ा किया इसी तरह तुर्की और खिलाफत हुकूमत के ज़ेर असर जितने ममालिक थे उन पर भी उसने कब्ज़ा किया, उनकी आज़ादी को सल्ब किया। तो हिंदुस्तान के इन मुसलमानों ने यह तहरीक चलाई और इसमें हिंदुओं ने भी मुसलमानों का साथ दिया, खुसूसन हिंदू लीडर महात्मा गांधी मारूफ लीडर हैं, उन्होंने भी इस तहरीक में मुसलमानों की हिमायत की। तो ये अप्रैल बल्कि दिसंबर 1919 में ये खिलाफत कॉन्फ्रेंस हुई अमृतसर में और अमीर शरीयत सैयद आउला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उसमें सबसे पहली एक भरपूर अवामी और सियासी तकरीर की और अवाम को अंग्रेज़ से आज़ादी के लिए उनके दिलों के अंदर जज्बात को उभारा, उनको तैयार किया, उनके दिल से अंग्रेज़ के जुल्म, उसके जबर, उसका खौफ जो है वो निकाल बाहर किया कि हम अपना हक मांग रहे हैं, हमें हमारा हक दिया जाए। इसी तरह अगले साल अप्रैल 1920 में अमृतसर ही का एक मारूफ हाल था, बंदे मातरम हाल, जहां वामी इज्तमात होते थे, तो वहां मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेटा मिर्ज़ा बशीरुद्दीन वो तकरीर कर रहा था और उसने एक हदीस पाक को गलत पढ़ा, मुसलमानों को धोखा देने के लिए इज्तमात करते थे कादियानी, तो उसके अंदर हज़रत अमीर शरीयत सैयद आउला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद थे, वो खड़े हो गए और फरमाया कि हदीस सही पढ़ो, हदीस तुमने गलत पढ़ी है, अपने अकीदे को सही साबित करने के लिए हदीस के अंदर इजाफा किया है, दजल किया है, तलबीस किया है, हदीस सही पढ़ोगे तो आगे चलने दूंगा वरना तकरीर नहीं करने दूंगा। तो फरमाते कि मैं खड़ा हो गया और उसने तीन दफ़ा हदीस को गलत पढ़ा और मैंने तीनों दफ़ा उसको टोका और हदीस यही थी
हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर मौजूद होते तो वो भी मेरी ही इत्तबा करते, इसके सिवा कोई चारा ना होता। तो उसने इस हदीस के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम नामी के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम भी शामिल कर दिया कि वो भी अगर आज ज़िंदा होते। तो गोया ये साबित करने की कोशिश की कि जिस तरह बाकी अम्बिया अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात इस दुनिया से चले गए, उनका इंतकाल हुआ, उन पर मौत आई, इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर भी मौत आई और वो दोबारा नहीं आएंगे। और जिस ईसा के आने की खबर दी गई है मिर्ज़ा कादियानी के झूठे दावे की बुनियाद पर, वो ये साबित करना चाहता था कि उसकी जगह मिर्ज़ा कादियानी आ गया है, जिसने आना था वो मिर्ज़ा आ गया है, ये साबित करना चाहता था। तो शाह साहब फरमाते कि तकरीर मैंने न करने दी और वो स्टेज छोड़कर भाग गया। तो ये एक आदमी पूरे मजमे के अंदर खड़ा हुआ, ये अल्लाह ताला ने उनको हिम्मत दी थी, जुरत दी थी और ज़िंदगी के कुछ मकासद अब मुतय्यन हो गए थे। दो बातें बड़ी वाजे थी, एक तो ये है कि इस मुल्क को अंग्रेज़ की ग़ुलामी से उसको आज़ाद करवाना। फरमाते थे ग़ुलामी जो है ये बहुत बड़ा गुनाह है और इस गुनाह से अगर निकलना है तो हम सबको मिलकर अपने इस मुश्तरका दुश्मन को इस मुल्क से निकालना होगा, इसके बग़ैर आज़ादी नहीं मिलेगी। तो आज़ादी बहुत बड़ी नेमत है, इसको हासिल करना हर शहरी पर फ़र्ज है कि वो अपना ये इंसानी हक जो है ये हासिल करे। दूसरा मकसद अकीदा ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़, इस्लाम की दावत, इस्लाम की तबलीग, इस्लाम की इशाअत, ये बड़ा मकसद था। तो इन दोनों मकासद को लेकर वो मुसलसल दोनों को लेकर इकट्ठे चल रहे थे कि एक तरफ़ अंग्रेज़ साम्राज्य से वो जिहाद आज़ादी के अंदर वो अपनी मेहनत और जद्दोजहद के ज़रिए उससे लड़ रहे थे और दूसरी तरफ वो इंसानों की बईमाना खिदमत कर रहे थे कि उन्हें इस्लाम की दावत दे रहे थे और मुसलमानों के ईमानों का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनसब ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे थे, इसकी तबलीग कर रहे थे और जो लोग गुमराह हो गए उनको दीन की दावत दे रहे थे। ये बुनियादी मकासद थे दो। और तीसरा मकसद एक और भी था कि इस उम्मत की सबसे पहली जमात जो ईमान वालों की अल्लाह पाक ने इस दुनिया के अंदर पैदा फरमाई वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम हैं रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु अजमाइन। उनके मकाम और उनकी हुरमत, उसका तहफ़्फ़ुज़, ये एक तीसरा मकसद था। और जो दावत वो इस उम्मत को देकर गए हैं उस दावत को लेकर आगे चलना। चुनाचे ये तीनों बातें उनकी पूरी ज़िंदगी के अंदर मरते दम तक शामिल रहीं। तो मैं मुख्तसर मुख्तसर बात कर रहा हूँ। 1921 की तारीख़ खिलाफत के अंदर वो 3 साल के लिए कैद हो गए और पढ़ते थे, आखिरी साल था तकरीबन तालीम का, तो मियाँ वाली जेल में भेज दिए गए। उन्होंने इस आजमाइश को खंदा पेशानी से कबूल किया, इस पर सब्र किया और अल्लाह से मदद मांगी और 3 साल के बाद जब रिहा होकर आए तो फिर तालीम को भी मुकम्मल किया इनफरादी तौर पर और इज्तमाही ज़िंदगी के अंदर भी भरपूर हिस्सा लेना शुरू किया। और सबसे पहले उन्होंने कादियान के अंदर 1924 में हज़रत अल्लामा अनवर शाह काश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की सदारत में वहाँ की मुसलमानों जो एक तंजीम बनाई हुई थी उनके सालाना जलसे के अंदर, गालबन 5वां उनका सालाना जलसा था, तो उसमें पहली तकरीर की, उसमें अकीदा ख़त्म नबूवत उन्होंने कादियान के अंदर पहली दफ़ा बयान किया। फिर 1930 आ गया, 1930 में अल्लामा अनवर शाह काश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको मनसब ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना अमीर बनाया और अमीर शरीयत का लकब दिया, खिताब दिया और बैत की गई। 500 उलमा ने बैत की कि हम इस महाज पर अताउल्लाह शाह बुखारी की क़्यादत में अपनी जद्दोजहद को लेकर आगे बढ़ते रहेंगे। लाहौर में हज़रत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के अंजमन खुद्दामुद्दीन के सालाना जलसा में यह अज़ीमुश्शान एक वाक़िया हुआ। तो इससे पहले दिसंबर में 1929 में मजलिस अहरार इस्लाम कायम की गई लाहौर के अंदर और तकरीबन ये 3 महीने के बाद आपको ये खिताब मिला। तो मजलिस अहरार इस्लाम के स्टेज से आपने बाकायदा
मुनज़्ज़म तरीके से अपनी जद्दोजहद का बाकायदा आगाज़ किया, अपने साथियों को साथ लेकर चले। मजलिस अहरार के बानियों में मुफक्किर अहरार चौधरी अफजल हक रहमतुल्लाह अलैह थे, शेख इसामुद्दीन थे, मास्टर ताजुद्दीन अंसारी थे, मौलाना ज़फ़र अली खान थे और रईसुल अहरार हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह थे। इसी तरह कुछ और लोग भी थे, मौलाना मदर अली अदर थे। तो इन लोगों ने यह जमात कायम की और इस जमात के इन्हीं तीनों मकासद को लेकर वो पुरअमन जद्दोजहद के अंदर मसरूफ़ और मशगूल हो गए। और साथ ही 1931 में आज़ादी कश्मीर की तहरीक शुरू हो गई और उस तहरीक के अंदर भी मुसलमानों के हुकूक़ वहाँ पर डोगरा राज था वो गसब कर रहे थे और दूसरी तरफ कादियानी इस तहरीक के अंदर शामिल होकर मुसलमानों को धोखा दे रहे थे और अपने बातिल मज़हब की तबलीग भी कर रहे थे। यहाँ तक कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जैसी शख्सियत को धोखा देकर उन्होंने जो कश्मीर कमेटी कादियानियों ने बनाई उसका सेक्रेटरी बना दिया उनको। तो मजलिस अहरार इस्लाम ने हज़रत अमीर शरीयत की क़्यादत में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकातें की, उनको असल हकायक बतलाए। हज़रत अमीर शरीयत ने मुसलसल मुलाकातें की और उसका जो बेहतरीन नतीजा मिला वो ये कि हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कश्मीर कमेटी से इस्तीफ़ा दिया और मिर्ज़ाइयों से अपनी बरात का ऐलान किया और उन्होंने अकीदे ख़त्म नबूवत और फितने कादियानियत पर अंग्रेज़ी के अंदर 4 मकाले लिखे, उन्होंने बड़े इल्मी मजबूत मकाले लिखे। तो बाद में उसका तर्जमा भी हुआ, शाये हो गए, अब भी मिल जाते हैं। तो ये एक काम था कि कितने बड़े आदमी जिसको वो धोखा देकर इस्तेमाल कर रहे थे, मजलिस अहरार इस्लाम ने उस आदमी को भी बचाया और अपनी इस जद्दोजहद और तहरीक में उनको साथ भी लेकर चले, मुसलमानों के ईमानों को बचाया। डोगरा शाही जो हुकूमत थी, डोगरा हुकूमत, वो मुसलमानों के हुकूक कसब कर रही थी, उनको मजबूर किया कि वो मुसलमानों के जो हुकूक कसब किए हैं वो वापस दे, उनको आज़ादी दे। तो ये जमात के क़याम के साथ ही साल के अंदर अंदर इस तहरीक में आ गए और 2 साल बाद 1934 में कादियान के अंदर एक अजीम शान अहरार ख़त्म नबूवत तबलीग कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की 3 दिन की, अक्टूबर के महीने में पूरे हिंदो पाक, उस वक्त तो पाकिस्तान नहीं था, पूरा हिंदुस्तान था, तो यहाँ से वहाँ से जो जो शहर थे पूरे मुल्क के, वहाँ से उलमा, वहाँ से मशायख, वहाँ से ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो उस कॉन्फ्रेंस में पहुँचे। लाखों इंसानों का इज्तिमा था लेकिन उसमें भी अमन का पैगाम दिया और उसका नतीजा ये हुआ कि तकरीबन 16 कादियानियों ने शाह साहब की तकरीर सुनकर इस्लाम कबूल किया उनके शहर के अंदर, उनके शहर के अंदर। और इस तकरीर में सदारत जो है वो शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह वो फरमा रहे थे। तो ये एक अजीम शान उनकी ज़िंदगी थी और 1919 से लेकर 1947 तक अमीर शरीयत सैयद ताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हमें हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों की आज़ादी, तमाम कौमों की आज़ादी, इंसानी हुकूक, उनकी समाजी खिदमत, हर हवाले से उठने वाली जितनी भी तहरीकें थीं उसमें हमें वो सबसे आगे नज़र आते हैं। हरावल दस्ते का किरदार अदा किया और इसी तरह 1921 के अंदर ही अंग्रेज़ जो था उनका जो माल आता था और जो वहाँ फरोख्त होता था, जो इम्पोर्टेड माल आता था उसके बाइकाट, तहरीक तर के मवालात के कपड़ा भी अंग्रेज़ का बना हुआ ना पहने, यहाँ का बना हुआ देसी कपड़ा अपने मुल्क का पहने, अपने कौम को, अपने मुल्क को, उनकी मईशत को मजबूत करें, ना कि इनके माल को ख़रीद कर आप इनको पैसे दें। तो ये तहरीक तर के मवालात थी, ये चलाई। और इसी तरह फिर 1939 के अंदर जंग अजीम दोम जो है वो जब चली तो अंग्रेज़ ने पूरे हिंदुस्तान से मुख्तलिफ़ कौमों से भर्ती फ़ौज के अंदर लेनी शुरू की कि हमें फ़ौज चाहिए, कि इतनी दुनिया के अंदर हमने लड़ाई जो है वो छेड़ी हुई है, पूरी दुनिया से हम लड़ रहे हैं, हमारी फ़ौज जो है वो पूरी नहीं आ सकती, तो हमें यहाँ से जवान चाहिए। तो फ़ौजी भर्ती शुरू कर दी और यहाँ के हिंदुस्तान के लोग जो है फ़ौज में भर्ती होने लग गए, मुसलमानों के भी, हिंदुओं के भी, सिखों को भी, और मुसलमान ज़्यादा भर्ती हुए। तो उस मौके पर मजलिस अहरार इस्लाम वाहिद जमात थी पूरे हिंदुस्तान के अंदर, हालांकि कांग्रेस मौजूद थी, मुस्लिम लीग मौजूद थी और जमातें मौजूद थी, किसी
कि इस तरफ तवज्जो नहीं हुई, तो अमीर शरिया सैयद अउला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाकायदा तहरीक चलाई, तहरीक फौजी भर्ती बाइकाट 1939 में, कि अंग्रेज़ की फ़ौज में भर्ती नहीं देंगे हम, और जो गए हैं वो फ़ौज को छोड़ के वापस आ जाए, इस्तीफ़ा दे दें वहाँ से, हम उनके लिए क्यों अपनी जान को कुर्बान करें। वो एक जाहिर नसरानी हुक्मरान है जिसने हमारे मुल्क पे कब्ज़ा किया है, जिसने हमारी आज़ादी को सल्ब किया है, हमारे हकूक़ को गसब किया है, हम उसकी फ़ौज के अंदर भर्ती होकर उसको ताकतवर क्यों बनाएं। तो इस तहरीक के नतीजे में मजलिस अहरार के तमाम रहनुमा कारकुन कैद हो गए, और 3-3 साल 4-4 साल बाद को 10-10 साल कैद हुई। अल्लाह अकबर। तो ये एक मेहनत थी, चलती रही ताकि पाकिस्तान बन गया 1947 में। पाकिस्तान बनने के बाद शाह साहब ने अपनी सरगर्मियों का मरकज़ जो है उसको इस्लाम की दावत और तबलीग और इस्लाम के ख़िलाफ़ उठने वाले तमाम फितने जो है उनका ताकुब और उन साजिशों को रोकना जो इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ और इस वतन अज़ीज़ के ख़िलाफ़ जो साजिशें थी, अपना मकसद वाज़े किया। और लाहौर के अंदर आपने 1949 के अंदर ऐलान किया कि देखें, उस वक्त दो जमातें थी पूरे मुल्क के अंदर, एक मुस्लिम लीग थी, एक मजलिस अहरार थी। मुस्लिम लीग हुकूमत में थी, मजलिस अहरार सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी थी। उन्होंने कहा, तुमने इस्लाम का नारा लगाया, हम इस मुल्क में इस्लाम नाफिज करेंगे, हमने तुम्हारी इस बात पर उस वक्त यकीन नहीं किया, हमारी राय मुख्तलिफ थी, लेकिन पाकिस्तान बन गया, हमारी राय को शिकस्त हो गई, हम अपनी शिकस्त तस्लीम करते हैं, तुम्हारी राय जीत गई, अब जो ऐलान किया था उस पर अमल करो, हम तुम्हारे रास्ते में रुकावट नहीं है बल्कि तुम्हारे साथ खड़े, हम तआवुन करेंगे तुम्हारे साथ, हम इस मुल्क की तामीर, इस मुल्क की तरक्की, इस मुल्क के इस्तेहकाम, हम उसके लिए हर किस्म की कुर्बानी देंगे। फरमाते थे, मैं ना अपनी जान अजीज़ रखता हूँ, ना अपनी औलाद की जान को अजीज़ रखता हूँ, इस मुल्क के लिए हर चीज़ को कुर्बान कर देंगे। तो 1949 के अंदर ये फ़ैसला किया, और कि हम अपनी सरगर्मियाँ जो है वो इस्लाम की दावत और तबलीग, अकीदा ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ और इसकी दावत के लिए हम अपने आप को वक्फ़ करते हैं। चुनाचे मजलिस अहरार इस्लाम ने ख़त्म नबूवत के हवाले से मैंने शुरू की, पाकिस्तान के इक़्तदार पर कादियानियों ने कब्ज़ा करने की साजिश तैयार की, और पाकिस्तान का सबसे पहला वज़ीर ख़ारजा मिस्टर ज़फ़रुल्ला बनाया गया, जो सिक्काबंद अलानिया कादियानी था, और उसने पाकिस्तान के बैरून मुल्क सिफारत खानों को कादियानियत की तबलीग का मरकज़ बनाया, उन वहाँ से उनको फंडिंग जो है वो मुहैया की, और बैरून ममालिक के अंदर उनके लिए लॉबिंग की, और बरतानिया तो वैसे ही सरपरस्त था कादियानियों का, दीगर जो यूरोपियन ममालिक है, अमरीका है, उनसे कादियानियों के लिए हिमायत ली, सरपरस्ती ली, शेल्टर लिया उनसे। तो इस माहौल के अंदर मजलिस अहरार इस्लाम वाहिद जमात थी कि जिसने आवाज़ बुलंद की और मुल्क की तमाम जमातों को इकट्ठा किया, हत्ता कि मुस्लिम लीग को भी उन्होंने साथ मिलाया और एक कुल जमाती मजलिस अमल बनाई कि हम ये मुतालबा करते हैं कि मिस्टर ज़फ़रुल्लाह कादियानी है, पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है, तो इसका वज़ीर ख़ारजा जो है वो मुसलमान होना चाहिए, इसका सदर मुसलमान होना चाहिए, इसका वज़ीर आज़म मुसलमान होना चाहिए, गवर्नर जनरल मुसलमान होना चाहिए, या आप काफरों को मुल्क सुपुर्द कर रहे हैं तो आज़ादी किस लिए फिर हासिल की थी, हिंदुस्तान में तो बहुत से काफर जो हम पर हुक्मरान थे, फिर वो काफ़ी थे अगर यही कुछ करना था। तो बहरहाल तहरीक चली और 1953 में ख़त्म नबूवत की बहुत बड़ी तहरीक चली, और इस्तीफ़ा देना पड़ा, सर ज़फ़रुल्लाह को बरतरफ होना पड़ा, ख्वाजा नाज़मुद्दीन की हुकूमत थी। इस तहरीक के नतीजे में तशद्दुद किया गया और 10,000 मुसलमानों को इस मुल्क के अंदर शहीद किया गया, मुसलमानों ने अपना खून दे दिया, लेकिन अकीदे ख़त्म नबूवत पर कोई मुफाहमत नहीं की कि ये हमारा ईमान का मसला है, हम मर जाएंगे, मारेंगे नहीं हम किसी को, हम हथियार नहीं उठाएँगे, हम तशद्दुद नहीं करेंगे, आप तशद्दुद करते हैं, आप कर लें, आप जाने अल्लाह जाने, हम इस जुल्म को बर्दाश्त कर लेंगे, हम मजलूम बनकर अल्लाह की बारगाह में पेश होंगे, तुम जालिम बनकर खड़े होंगे, देख लो उस दिन तुम्हारा क्या अंजाम होगा और हम कहाँ खड़े होंगे। तो अल्लाह के फजल व करम थे, बज़ाहिर तो इस तहरीक को दबा दिया गया, लेकिन ये तहरीक जो है इतनी बड़ी कुर्बानी, इतना खून, जिस तहरीक के वैसे भी तहरीक कोई भी हो, आप दुनिया की गैर मुस्लिम कौमों की आज़ादी की तहरीकों को भी देख लें,
کہ قربانی کے بغیر کوئی تحریک کامیاب نہیں ہوتی. فرانس کا انقلاب ہے دیکھ لیں آپ, چین کا انقلاب ہے, موزے تم انقلاب لے کے آئے, اسی طرح روس کا انقلاب ہے, لینن انقلاب لے کے آیا, کارل مارکس کی اس کے نظریہ کو سامنے رکھے تو قربانی دی ہے, وہ لوگ لڑے ہیں. ویتنام کے اندر قربانی دی, ہو چی من کھڑا ہوا, چی گویرا کھڑا ہوا, کافر تھے یہ لیکن قربانی سے انہوں نے اپنے ملکوں کے اندر انہوں نے آزادی حاصل کی, انہوں نے ملک کو کھڑا کیا, قوم کو قوم بنایا. تو یہ اتنی بڑی قربانی ضائع نہیں جا سکتی تھی جو عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے مسلمانوں نے دی. افسوس یہ ہے کہ مارنے والے بھی مسلمان تھے, یہ افسوسناک پہلو ہے. اللہ رحم فرمائے, پتہ نہیں کیا حال ہوگا ان کا آخرت کے اندر جنہوں نے اپنے مسلمان بھائیوں کو دین کے نام پر, دین کا مطالبہ کرنے پر ان کو قتل کیا مظلومانہ انداز میں. تو شاہ صاحب نے فرمایا تھا کہ تحریک کو بظاہر تو کچل دیا تشدد کے ذریعے, ہمیں جیلوں میں ڈال دیا, کارکنوں کو جیلوں میں ڈال دیا, لیکن یاد رکھو یہ تحریک جو ہے یہ پھر اٹھے گی, یہ ناکام نہیں ہوئی, قربانی ضائع نہیں جائے گی. فرماتے تھے کہ میں نے اس تحریک کے ذریعے مسلمانوں کے دلوں کے اندر ایک ٹائم بم جو ہے نا وہ نصب کر دیا ہے, آج نہیں تو کل, 10 سال بعد 20 سال بعد آپ دیکھو گے کہ یہ ٹائم بم جو ہے اپنے وقت پر یہ پھٹے گا اور یہ مسئلہ حل ہوگا, اسی ملک کے اندر حل ہوگا. تو آپ دیکھ لیں کہ ٹھیک 20 سال بعد 1974 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس تحریک کو کامیابی سے ہمکنار کیا اور پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر دونوں ایوانوں نے, سینٹ اور قومی اسمبلی نے متفقہ طور پر کئی روز کی مسلسل بحث کے بعد قادیانیوں کو وہاں بلا کے, مرزا ناصر ان کا بڑا تھا, سربراہ تھا, اس کو بلا کے اس پر بحث کی, اس کا بیان لیا اور وہاں پر اس سارے مسئلے پر گفتگو ہوئی اور اللہ نے ان لوگوں سے یہ فیصلہ کروایا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا, جو اس وقت وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو تھے, جو ایک سیاسی پارٹی پیپلز پارٹی کے سربراہ تھے, اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس مسئلے کو حل کریں گے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کام لینا ہوتا ہے, اللہ تو کسی کا محتاج نہیں ہے. اللہ مولویوں سے بھی کام لے رہے تھے اور اللہ غیر مولویوں سے بھی کام لے رہے تھے, سب نے کام کیا. تو اٹارنی جنرل یا بختیار تھے, ان کی گفتگو ریکارڈ پر ہے, قومی اسمبلی کی وہ کاروائی چھپ گئی ہے, آج بھی اگر اس کو پڑھا جائے, قادیانی کہتے تھے یہ کاروائی ظاہر ہو گئی, چھپ گئی تو لوگ جو ہیں وہ قادیانی ہو جائیں گے, یہ دھوکہ دے رہے ہیں لوگوں کو. تو آج وہ کاروائی پوری کی پوری جو ہے وہ شائع ہو چکی ہے, چار جلدوں کے اندر موجود ہے. تو اس کو پڑھ کر کوئی مسلمان قادیانی نہیں ہوا, بلکہ قادیانی مسلمان ہو رہے ہیں الحمدللہ. تو یہ ایک فیصلہ ہوا الحمدللہ, وہ جو قربانی تھی, وہ جو تحریک تھی, وہ جو جد و جہد تھی, اور اس ملک کی عدالتوں کے اندر فیصلے ہوئے, لوئر کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک, شرعی عدالت تک, یہ اوپر تک فیصلے ہوئے اور اس میں عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ کیا گیا. تو ہر طرف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عقیدہ ختم نبوت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحفظ فراہم کیا, تمام ملک کے آئینی اداروں سے تحفظ جو ہے اللہ پاک نے فراہم کیا. تو آج ہم اس محنت کو جو ہو چکی, جو آئین کا حصہ بن چکی, ہم اس کو بچانے کی محنت کر رہے ہیں کہ اتنی قربانی, اتنی محنت کے بعد جو فیصلے ہوئے, جو قانون بنا, جو آئین کے اندر ترمیم ہوئی, اس کو ختم نہیں ہونے دینا ہم نے, اور اس کے لیے ہم نے عوام کو بیدار رکھنا ہے, ہم نے ایک پرامن پیغام جو ہے وہ عوام کے اندر اس کو چلاتے رہنا ہے. حضرت امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 1958 میں اسی ملتان کے اندر مجلس احرار اسلام سے جب پابندی اٹھی, کچھ دنوں کے لیے ایوب کا دور تھا, تو 15-20 دن کے لیے پابندی اٹھی, پھر دوبارہ انہوں نے لگا دی, پھر 1962 میں جا کے پابندیاں اٹھی. تو یہاں گھنٹہ گھر میں مجلس کا دفتر قائم ہوا اور اس کی پرچم کشائی کی آپ نے, اور سرخ پوش احرار رضاکار یہاں موجود تھے, تو آپ نے وہاں زندگی کا آخری خطاب فرمایا, آخری خطاب, اور کیفیت یہ تھی کہ فالج بھی ہوا ہوا تھا, کھڑے بھی نہیں ہو سکتے تھے, تو دونوں طرف سے آپ کے رفقا نے آپ کو سہارا دیا ہوا تھا. ایک تھے حضرت مولانا محمد یاسین رحمۃ اللہ علیہ, یہ جامعہ قاسم علوم کے بھی محترم رہے, شاہ جی کے بڑے رفیق تھے اور بہت ہی ہمارے لیے علمی شخصیت تھے, روحانی شخصیت, وہ شاہ جی کے ساتھ گئے, انہوں نے سہارا دیا ہوا تھا.
एक शादी के हम नाम थे मलिक अताउल्ला, तो दूसरी तरफ उन्होंने सहारा दिया हुआ था, लेकिन इस कमज़ोरी और इस बीमारी इस सब कुछ के बावजूद ईमान के अंदर मामूली भी कमज़ोरी नहीं आई, और आपने पूरी ताकत के साथ जो पैगाम दिया वो आज भी हमारे लिए मशवरे राह है, आज भी हमारे लिए रहनुमा है। वो पैगाम क्या था? आपने फरमाया मुसलमानों परचम ख़त्म नबूवत गिरने ना पाए और अकीदा ख़त्म नबूवत पर आँच ना आए, इसका तहफ़्फ़ुज़ हम सब मुसलमानों का फरीज़ा है, सब मुसलमानों का, इसमें सारे ही आ गए। आज हम मसालिक में जो तकसीम हो जाते हैं तो हुजूर अलैहि सलाम की ज़ात अक़दस ऐसी है कि सारे मसलक ही ख़त्म हो जाते हैं, अल्लाह की ज़ात ऐसी है कि सारे मसलक ख़त्म हो जाते हैं, वहदहु ला शरीक, और अल्लाह की किताब ऐसी किताब है कि हम सब की अपनी राय शनाख्त ज़ाती पहचान ख़त्म हो जाती है। अल्लाह की किताब को कुरान करीम क़यामत तक हमारे लिए रहनुमा है, और अल्लाह के नबी आखिरी रसूल सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन मोहम्मद करीम रहमतुल आलमीन सब कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी ज़ात और ऐसी हस्ती है, अल्लाहु अकबर, अल्लाह ने ऐसी हस्ती बनाया आपको, चैलेंज है हुजूर का वजूद कि जिस रुख से भी आपको आप कोई देखे तो आप उसको हसीन नज़र आएंगे, किसी रुख से आपके अंदर नक्श नज़र नहीं आएगा, जिस रुख से भी कोई देखना चाहे देख ले। हुजूर के आमाल, हुजूर के अखलाक, हुजूर की तालीम, हुजूर की तरबियत, हुजूर के मामलात, हुजूर की बच्चों से शफकत, हुजूर की जवानों से मोहब्बत, हुजूर के बूढ़ों का एहतराम, हुजूर की तिजारत, हुजूर की हुकूमत, हुजूर का जिहाद, हुजूर का कैदियों से सलूक, हुजूर का काफरों से सलूक, हुजूर का औरतों के साथ उनका एहतराम और हुस्न सलूक, बेटियों का एहतराम, बीवियों के हुकूक, जिस तरफ से भी देखना चाहें, हुजूर ने जो मुआहदात किए कुफार मुशरिकीन के साथ, ऐसे अजीम शान सियासी और इमरानी और समाजी मुआहदे हैं, अल्लाहु अकबर, आज भी उससे अच्छा मुआहदा दुनिया के अंदर कोई भी नहीं कर सकता। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ऐसी हस्ती है कि जिस रुख से भी आपको कोई देखना चाहे देख ले, हुजूर खूबसूरत नज़र आएंगे, हुजूर हसीन नज़र आएंगे, हुजूर कामिल नज़र आएंगे, हुजूर की ज़िंदगी में, हुजूर के आमाल में, हुजूर के मामलात में ना कोई नक्स है ना कोई ऐब है, हुजूर नकायस और ऐब से पाक है, हुजूर मासूम है। तो ये दावत दी कि इस पर आ जाओ, इकट्ठे हो जाओ, और जब भी इस उन्वान पर मुसलमानों को बुलाया गया है, मुसलमान दौड़ते हुए आए हैं, ऐसा नहीं है उसने कहा कि मैं इसके साथ मेरी लड़ाई है, ये और मसलक का है, हैं ये और कौम का है, इसकी ज़ात और है, नहीं, उसने कहा यहाँ सब कुछ ख़त्म हो गया, अब एक ही नस्बत बाकी है, ये भी हुजूर का उम्मती है, मैं भी हुजूर का उम्मती हूँ, ये भी अकीदा ख़त्म नबूवत का मानने वाला है, मैं भी अकीदा ख़त्म नबूवत पर ईमान रखता हूँ, हुजूर के मनसब, हुजूर की इज़्ज़त, हुजूर की इस्मत, हुजूर की रिसालत, यानी इसकी हुरमत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम सब एक हैं। तो शाह साहब ने ये दावत दी, उनका यही पैगाम था कि ये हर मुसलमान का फरीज़ा है कि अकीदा ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, और अपनी जमात के कारकुनों से फरमाया, अहरार कारकुनों, तारीख़ ख़त्म नबूवत को ज़िंदा रखना, मेरी दुआएँ मजलिस अहरार इस्लाम के साथ हैं, मैं मुतमइन हूँ कि जब तक अहरार ज़िंदा है मिर्ज़ाई कभी कामयाब नहीं हो सकते, हम कादियानी नबूवत को नहीं चलने देंगे, इसका टाट हम लपेट देंगे। तो अल्लाह के फजल व करम से जिस तरह हज़रत अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह ने 1934 में कादियान में दाखिल होकर वहाँ मजलिस अहरार का दफ्तर कायम किया, शोबा तबलीग का दफ्तर कायम किया, वहाँ कादियानी मुसलमान हुए, उनके बड़े मुसलमान हुए, मौलाना लाल हुसैन अख्तर वो मुसलमान हुए, मौलाना अब्दुल करीम मुबाहला वो मुसलमान हुए, और ये कादियानियों के बड़े लोग थे, और ये मजलिस अहरार के प्लेटफार्म से खड़े होकर फिर कादियानियों को ललकारते थे, उनको दीन की दावत भी देते थे और उनके सवालों के जवाब भी देते थे, ऐसे ऐसे लोग उन्हीं में से अल्लाह ने पैदा किए। ये है अल्लाह की मदद, जब कोई अल्लाह का हो जाता है तो फिर अल्लाह की मदद आ जाती है। तो ये तौफीक मजलिस अहरार इस्लाम को हासिल हुई कि कादियानियत का इज्तमाई ताकुब मुहासबा और उनको दीन की दावत, और पाकिस्तान बनने के बाद भी हमने अपना पूरा मन प्रोग्राम जारी रखा।
तशद्दुद हम पे हुआ, हम मज़लूम हुए, हम अदम तशद्दुद के अलमबरदार हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन के अलमबरदार थे और हुजूर भी आज़ादी के अलमबरदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबे को आज़ाद कराया कुफार मुशरिकीन से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को आज़ाद कराया कुफार मुशरिकीन से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 लाख मुरब्बा मील पर इस्लाम की हुकूमत कायम की और उन खितों को आज़ाद करके वहाँ पर मुसलमानों को अपने दीन पर अमल करने की मुकम्मल आज़ादी दिलाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यही हमारा मिशन है, यही पूरी उम्मत का मिशन है कि मुसलमान जहाँ भी है वो अपने दीन पर अमल करने के लिए उसको आज़ादी होनी चाहिए, उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। तो 1974 में ये फैसला हुआ और ठीक 2 साल बाद 1976 के अंदर मजलिस अहरार इस्लाम ही को अल्लाह ने ये तौफीक दी कि फिर सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बेटे जो हैं वो रब्बा में दाखिल हुए। हज़रत मौलाना अताउल मोहसिन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने वहाँ पर ज़मीन ख़रीदी, वहाँ मस्जिद का संग बुनियाद रखा। जानशीन अमीर शरीयत हज़रत सैयद अबू मावी अबू ज़र बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने संग बुनियाद रखा, नमाज जुमा पढ़ी और उस इज्तिमा में हज़रत मौलाना गुलाम गौस हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह जो पुराने हमारे अहरार के बुज़ुर्गों में से थे, ये जमीयत उलमा के कायद भी बने, वो तशरीफ़ लाए, उन्होंने ख़िताब किया। हर तरफ नाकाबंदियाँ थी, इसके बावजूद हज़ारों लोग उस यानी खुले मैदान के अंदर जहाँ कोई आबादी नहीं थी वहाँ पहुँच गए, अल्लाह के फजल करम से दरिया उबूर करके पहुँचे। मैं खुद दरिया चनाब में से गुजर के पहुँचा, पानी बहुत ज़्यादा आया तो फिर किश्ती को इशारा किया, दूर खड़ी थी उसको बुलाया, उसमें बैठे। तो इस कैफियत में हम वहाँ पहुँचे और अल्लाह ने तौफीक दी कि इन सारी छोटी छोटी तकलीफ़ों को अल्लाह के दीन के लिए हमारे रास्ते में आई हैं ये कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि हमने इसको बर्दाश्त किया और सब्र के साथ गुजर गए। जुमा पढ़ने के जुर्म में हमारे बुज़ुर्ग गिरफ़्तार हो गए, हज़रत अबू ज़र बुखारी, हज़रत अउल मोहसिन बुखारी, हज़रत पी जी सैयद अउल मोहम्मद बुखारी वहाँ मौजूद थे, हज़रत मौलाना अउल मोमिन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह को पहुँचने नहीं दिया, रास्ते में रुकावट खड़ी हो गई तो वो ना पहुंच सके, शाम को पहुंचे। तो मकसद है कि ये काम था, आज वहाँ बहुत बड़ा मरकज़ है अल्लाह के फजल करम से। शाह जी के एक बेटे सैयद अताउल मोहम्मद शाह जी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी, ज़िंदगी वक्फ कर दी, यहाँ से वो इस मस्जिद का इफ्तिताह करके मदीना तैयबा चले गए। 14 साल के बाद वापस आए, तो जब वापस आए तो जमात ने फैसला किया कि आप चनाब नगर में चले जाएं और वहां जाके बैठ जाएं और इस काम को संभालें। अपने बच्चों को छोड़ा, घर को छोड़ा, साइशों को छोड़ा, वहां जाके बैठ गए। इतना फरमाया कि यार मुझसे पूछ तो लेते, मुझसे मशवरा तो कर लेते कि आप मुझे वहां भेज रहे हैं, तो आपने मुझसे पूछा भी नहीं, फैसला करके मुझे सुना दिया। तो हमने अर्ज़ किया कि जमात ने फैसला किया, आप जमात के अंदर हैं तो जमात के फैसले को कबूल करें। यानी इतना फर्मा बरदारी जमात के साथ, वफादारी, इताअत, चले गए। तो उनके वहाँ बैठने से अल्हम्दुलिल्लाह एक हल्का बना, मस्जिद बन गई, मरकज़ बन गया, मदरसा बन गया, वहाँ पर छोटी सी एक डिस्पेंसरी भी हमने बना दी और मुसलमानों की खिदमत भी हो रही है, हर एतबार से चल रहे हैं हम। तो आज वहाँ ज़रूरत है एक बड़ा मरकज़ बनाने की, दुआ फरमाएँ। मैं जा रहा हूँ आज वहाँ इसी काम के सिलसिले में कि अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमाएँ, वहाँ कुछ जगह मिल रही है तो हम कोशिश कर रहे हैं कि बड़ी जगह मिल जाए, उसके अंदर 9 मुस्लिम जो कादियानियत छोड़ के मुसलमान होते हैं खड़े हों के ये हमारा भाई है और हम भी उनके साथ पूरे वक़ार के साथ खड़े हों। ये मरकज़ बनाने की ज़रूरत है, एक शोबा तबलीग के लिए मुस्तकिल अलग सेक्रेट कायम करना है उसकी ज़रूरत है, एक छोटा सा हॉस्पिटल वो बनाना है। तो ये मुख्तलिफ हमारे मंसूबे हैं। तो तकरीबन ये 2.5 करोड़ रुपए की जगह होगी, मेरे पास तो कुछ नहीं है, मैं बात करने जा रहा हूँ, ये दुआ कर दें आप, मेरे पास कुछ नहीं है तो इतनी बड़ी अमाउंट जो है ये कैसे पूरी होगी, मुझे अल्लाह पर यकीन है, पक्का यकीन है मुझे कि अल्लाह ताला इन दुनियादार लोग जो हैं जो गुनाहों के कामों में करोड़ों रुपए खर्च करते हैं तो उनको अगर मिल जाते हैं तो हम तो अल्लाह के दीन के लिए जा रहे हैं, फ़कीर आदमी हैं, दरवेश आदमी हैं। बस आप दुआ कर दें, आपकी दुआ का धक्का लग जाएगा और इंशाल्लाह हम इस जगह को
लेंगे, लेकिन अपने अपने दिल में ये अज़्म ज़रूर करें कि इस काम में आपने हिस्सा डालना है। मुझे याद है हमने लाहौर में दफ्तर लेना था तो हज़रत अबू दर बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि गरीब कारकुनों से चंदा लूँगा, तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, उन्होंने 5 रुपये 1 रुपया बच्चों से लिया, 10 रुपये 20 रुपये, और उन पैसों को जमा करके बाकी रकम के अंदर डाल दिया। फरमाया इसकी बरकत से ही अब गिनो, तो वो यानी 3 लाख रुपया हमसे पूरा नहीं हो रहा था, तो गरीब लोगों से उनसे ये चंदा इकट्ठा करके हमने वो 3 लाख पूरे करके दफ्तर ले लिया। तो आज भी वो हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने जब दारुल उलूम देवबंद बनाया ना, तो वो फरमाते थे कि वो जो बड़े जागीरदार हैं, वो जो बड़े सरमायादार हैं, वो भाई आजकल लाखों वाला सरमायादार नहीं है, आजकल तो खरबों वाला अरबों वाला वो सरमायादार है, 100-100 मुरब्बे जिनकी ज़मीनें हैं, हज़ार हज़ार मुरब्बे ज़मीनें हैं, वो है असल। तो आप लोग तो मतलब है दरमियाने तबके के लोग हैं, हर वक्त अल्लाह से मांगते रहते हैं, और अल्लाह ताला से मांगते रहना जो है ना, ये बहुत बड़ी सआदत है, बहुत बड़ी सआदत है, अल्लाह को पसंद बहुत है, तो जो मांगते रहेंगे वो देता रहेगा। मैंने तो ज़ाती तजर्बा किया, एक जगह लेनी थी इसी तरह हमने, तो उसकी हम किस्त अदा करते थे तकरीबन 50,000 रुपये महाना, तो मैं रोज़ रात को 2 नफल पढ़ता सलातुल हाजत के, अल्लाह से दुआ करता या अल्लाह ये 50,000 रुपये देने हैं, और महीने का आखिर आ गया, 3-4 दिन रह गए हैं मेरे पास तो नहीं है, मेहरबानी कर 50,000 रुपये पूरे कर दे। अच्छा इत्तफाक है कि ठीक अदा करने से एक दिन पहले 50,000 रुपये पूरे हो जाते हैं। अच्छा फिर मैं सोचता कि मैं 50,000 क्यों मांगता हूँ, मैं सारे क्यों नहीं मांग लेता, 10 लाख की तकरीबन अमाउंट थी, मैंने कहा ये सारे क्यों नहीं मांग लेता। फिर दिल में अल्लाह ने ये बात डाली कि अल्लाह को पसंद यही है कि तू मांगता रहा मुझसे, कमी आई है कोई किस्त तुम्हारी शार्ट हुई है, ये फिर दिल में ये बात आई, जब किस्त तुम्हारी कोई शार्ट नहीं हुई, कमी नहीं आई, तुम इज़्ज़त के साथ पैसे अदा कर रहे हो तो वह मांगते रहो। तो मैंने कहा ये काम बड़ा अच्छा है कि अल्लाह से मांगते रहो, और अल्हम्दुलिल्लाह वो आखिर वक्त तक मैं मांगता रहा और आखिरी किस्त भी अल्लाह से मांग कर हमने पूरी अदा कर दी। तो इस पर भी आप भी मांगे अल्लाह से, मैं भी मांगता हूँ, तो अल्लाह ताला इसके अंदर हमें कामयाबी अता फरमाएं, बस दुआ कर दें। हमने तो करोड़ों का नाम सुना है, कभी करोड़ हमने खर्च नहीं किया, हमें पता पता कोई नहीं करोड़ क्या होता है, नाम सुना है हमने, तो देख भी लेंगे और अल्लाह के रास्ते में खर्च भी कर देंगे इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह। बस ये चंद टूटी फूटी बातें हैं भाई, इनको कबूल फरमा लें, मेरी कोशिश यही थी 4 बजे आपको फारे कर दूं, और कुछ दोस्त बाहर से भी आए हैं हमारे यहाँ, उनका खाना भी है इंशाल्लाह। 11-12 रबीउल अव्वल को हस्बे साबिक हमारा वहाँ चनाब नगर में सालाना जलसा होगा, और उसमें दावत इस्लाम का जुलूस भी हम निकालेंगे, कादियानियों को दावत देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप बहुत खुश होंगे कि जो दीन की दावत है ना, इसमें इतनी ताकत अल्लाह ने रखी हुई है कि अब कादियानियत जो है ना वो जवाल की तरफ ही जा रही है, मुसलमान कादियानी नहीं हो रहे, कादियानी मुसलमान हो रहे। हम जहाँ दावत देते हैं अल्लाह उसके अंदर बरकत पैदा कर देते हैं, मुसलसल आ रहे हैं, हमारी वहाँ गुफ्तगुओं से, हमारी दावत से बहुत सारे लोग जो हैं नौजवान उनके मुतवज्जे हुए हैं और हमारे साथ गुफ्तगू की आके उन्होंने, हमने कहा कि भाई ये देखें आप अपने बड़ों की किताबों को पढ़ें, ये लिखा उन्होंने, आपने तो पढ़ा नहीं है, हम आपको बताते हैं ये किताब पढ़िए पढ़ लें। तो जब उनके सामने हकायक आते हैं तो लड़ाई से झगड़े से दावत नहीं चलती, दावत तो मोहब्बत से चलती है, दावत दलील से चलती है, कुरान ने भी यही हुक्म दिया है, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती अहसन, इसमें नसीहत भी है, इसमें तदबीर भी है, और इसमें दलील भी है, और इसमें मोहब्बत भी है, इसमें लड़ाई नहीं होती। तो जब हम लड़ाई नहीं करते तो हमसे कौन क्यों लड़ेगा कोई, जब हम मोहब्बत करेंगे तो लोग हमारे पास आ जाएंगे, लड़ाई का जवाब लड़ाई होता है, तो जब कोई लड़ाई करने आएगा तो देखेंगे, वो मौका देखेंगे कि इसे लड़ना भी है कि नहीं, ये हमारे मेयार का
हमारा हरीफ है या नहीं, ये बात की बातें हैं। तो अल्लाह लड़ाई से वैसे ही बचा ले, अल्लाह उनको हमारा भाई बना दे, तो ये एक दावत देते हैं, उसके लिए तैयारी करें अपने अपने माहौल के अंदर। इंशाल्लाह जल्द इश्तिहार आ जाएगा, हमारे साथी मुख्तलिफ यूनिट्स के जो है अपने अपने माहौल में इनको फैलाएंगे और इस दावत को लेके चलेंगे। यहाँ से पहले भी हमारे माशाल्लाह 10-12 बसें जाती हैं, काफिले जाते हैं, कोशिश करें इस दफ़ा ज़्यादा साथी जाएँ और दीन के इस काम के अंदर हमारी नुसरत करें। ये हमारा पर्चा है माहनामा नकीब ख़त्म नबूवत, ये माशाल्लाह अब ये इसको 30 बरस हो गए तकरीबन, ये चल रहा है अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि 35 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसी बेसर समानी की आलम में हमने इसको शुरू किया था, अब भी ये नफ़ा नहीं देता, ये हमारा पैगंबर है, हमारा सफ़ीर है। 2 रुपये कीमत रखी थी जब हमने शुरू किया था 1988 में, तो 3 महीने के बाद मेरी बस हो गई। मैंने हज़रत अल मोहसिन शाहजी रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज़ किया, मैंने कहा मामू जी पैसे कोई नहीं है, ये तो 5-7 हज़ार रुपये महीने का जो है ये हमें नुकसान दे रहा है, मुझे इधर उधर से पकड़ के कर्ज ले के इसको छापना पड़ रहा। मैंने कहा बेटा बात ये है, ये हमारा सफ़ीर है, ये जितने ऊपर खर्च होते हैं ये इसकी तनख्वाह है, ये देनी देनी है, जहाँ से मर्जी लाओ ये तनख्वाह इसकी देनी है, ये हमारा पैगंबर है, हमारा सफ़ीर है, जहाँ हम नहीं पहुँचते ये वहाँ पहुँचता है और हमारा पैगाम पहुँचाता है, हमारा हल्का बनाता है, दोस्तों को हमारी तरफ मुतवज्जे करता है। तो ये होता है बड़ों का मतलब उनका नुक्ता नज़र, उनकी रहनुमाई, उनकी तवज्जो, उनकी नसीहत के एक रास्ता मिल गया। एक मुश्किल जो है जिसमें मैं फंसा हुआ था, उस मुश्किल से मुझे एक जुमले में निकाल लिया कि परेशान नहीं होना, इसको चलाना है, ये चलेगा, चल रहा है। बड़े पर्चे निकले हैं इस मुल्क के अंदर, हमने देखे 1-2 साल के बाद ठुस हो जाती है, बस हो जाते हैं, लेकिन ये ख़त्म नबूवत का नाम ऐसा है, इसके अंदर बरकत ऐसी है, इसका फैज़ ऐसा है, अल्लाह की रहमत भी मुतवज्जे होती है। हुजूर खातमुन नबीयीन रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अनवर भी मुतवज्जे होती है, फरिश्ते भी मुतवज्जे होते हैं, फिर अल्लाह की मखलूक भी मुतवज्जे हो जाती है। तो इस तरफ तवज्जो फरमाएं, इसके अपने हलकों के अंदर खरीदार बनाएं, इसको चलाएं, इसके साथ ताउन करें। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। इंशाअल्लाह जिंदा रहे तो फिर आपसे मुलाकात भी रहेगी, गुफ्तगू भी होती रहेगी। अल्लाह ताला आपके आने को कबूल फरमाए और जितना वक्त आपने यहाँ लगाया आखिरत में मग़फ़िरत का ज़रिया बनाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन।